हर किसी के बाइक में ये प्रॉब्लम आता है। जैसे बरसात का मौसम है, ठीक है, अभी आप देखेंगे जैसे मैं गाड़ी का ब्रेक अप्लाई करता हूँ तो आवाज़ आएगा, ये देखिए। तो आप भी अगर गाड़ी चलाते होंगे और बरसात के मौसम में ऐसा आवाज़ आता है, मैं आपको फिर ब्रेक एक बार अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, ऐसा अगर आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम है तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको देने वाला हूं, और इस वीडियो के आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपका उस वीडियो का लिंक मिलेगा और आप वहां से आप देखकर अपने जो गाड़ी का प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं।